दोस्तों आप देख सकते हो ये मौसम कितना ही भयंकर हो रहा है, बारिश हो रही। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे। तो मैं भी एकदम मस्त हूँ। तो आज का ब्लॉग मैंने स्टार्ट कर ही दिया है। आज तो कहीं नहीं गए हैं, घर में ही है क्योंकि बारिश हो रही है। तो मैं आपको आज का मौसम भी दिखाती हूँ। गोट, क्योंकि खाना भी बनाना है। खाना तो बन रहा है मेरा, तो अभी चाय बना रही हूँ मैं। मम्मी भी स्कूल से आ गए हैं, पापा भी आज काम में नहीं गए हैं। तो इधर बहुत ही कचरा वचरा बना है, अभी इसको हटाती हूँ और उधर चाय बनाती हूँ। Wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through colored glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile. झाड़ू मैं वो नीचे से तोड़ के लाया हूँ। तो अभी मैं आई हूँ छत में। खाना तो बन गया और इधर देख सकते हो पानी ही पानी दिख रहा है बिल्कुल। बारिश रुक गई है, ये देख सकते हो आप। फिर भी बादल लगे हैं, अभी नहीं हो रही बारिश। मिर्ची, लाल मिर्ची सुखाने के लिए ये है मटुआ। Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? ये देखो घास भीग के कैसे हो गया, ये देख सकते हो आप। एक है, ये देखो अभी तो बारिश रुक गई। तो अब हम खाते हैं खाना। हमारा खाना पीना तो हो चुका है, तो बारिश फिर से आ गई। बड़ा बारिश।
तो दोस्तों आप देख सकते हो ये मौसम कितना ही भयंकर हो रहा है, बारिश हो रही बहुत ज़्यादा। भाई तो कुछ नज़र नहीं आ रहा है, कोहरा ही कोहरा लगा है हर जगह, ये देख सकते हो आप, बहुत ही ज़्यादा। तो मैं आज अपने अम्मा के घर गई हूँ क्योंकि मैंने चक्की पीसना है, आटा पीसना है। तब